हेलो फ्रेंड्स, जय जिनेंद्र। वेलकम बैक टू माय चैनल। आप देख सकते हैं फ्रिज कितना गंदा है, पर हम एक के सॉल्यूशन बनाएंगे और उससे फ्रिज को साफ़ करेंगे तो फ्रिज बिना किसी मेहनत के एकदम साफ़ हो जाएगा, बैक्टीरिया फ्री हो जाएगा, जर्म्स फ्री हो जाएगा। तो मैं आज आपके साथ जैसे मैं फ्रिज का क्लीनिंग करती हूँ उसका रूटीन शेयर करूँगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और इसे शेयर करना। शेयर जितना ज़्यादा शेयर कर सकते हो सोशल मीडिया पे शेयर कीजिए। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सफाई करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, जितने भी ये रैक्स है इनको बाहर निकाल लेंगे और इनको हम बाहर ही वॉश करेंगे। तो पहले मैं ये रैक्स निकाल के रख देती हूँ। रैक्स निकालने के बाद आप फ्रिज देख सकते हैं कितना ज़्यादा गंदा है। ये मैं आपको दिखा देती हूँ। अभी पिछले 1 महीने में मुझे टाइम नहीं मिला सफाई करने का, तो फ्रिज इतना ज़्यादा गंदा हो गया। आप देख सकते हैं वेजिटेबल्स ऐसे ही रख देते हैं तो उनका जो मिट्टी वगैरह होता है वो लग जाता है। तो आप देख सकते हैं कितना गंदा है। अभी चलिए मैं इसके लिए एक सॉल्यूशन तैयार करते हैं जिससे हमारा फ्रिज फटाफट साफ़ हो जाएगा। बनाने के लिए हमने एक बर्तन में गर्म पानी लेंगे, फिर हम इसमें 1 चम्मच बेकिंग सोडा डालेंगे। जो मीठा सोडा होता है खाने वाला वही सोडा डालना है। डिश वॉशर का 1 चम्मच डाल देंगे। इसे मिक्स करेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेना है इसे। और फिर हम इसमें डालेंगे 2 से 3 बड़े चम्मच विनेगर का। मिक्स करेंगे और जैसे ये झाग थोड़ा कम हो जाएगा हम इसे स्प्रे बोतल में भर लेंगे ताकि फ्रिज साफ़ करना इजी हो जाएगा। आप चाहे तो जो स्कॉच ब्राइट होता है उससे भी साफ़ कर सकते हैं। तो अभी मैंने जो सॉल्यूशन हमने बनाया था उसको स्प्रे बोतल में भर लिया है। अभी मैं इसको पूरे फ्रिज में अच्छे से स्प्रे कर दूंगी। फ्रीजर एरिया में अच्छे से स्प्रे कर देंगे और उसके बाद इसे 5 से 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। हमें बिल्कुल टच नहीं करना है। 5 से 10 मिनट इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। 10 मिनट हो चुके हैं। अभी मैंने क्या किया है, एक बर्तन में पानी लिया है और एक रगड़ने के लिए स्कॉच ब्राइट लिया है। अभी हम इससे फ्रिज साफ़ करेंगे। तो जितना भी हमने लिक्विड इसमें वो सॉल्यूशन लगाया था उसे हम अच्छे से पूरे फ्रिज पे ऐसे अच्छे से स्प्रेड कर देंगे पानी के साथ, जिससे क्या होगा, झाग आएगा और हमारा फ्रिज का जितना भी गंदगी है वो अच्छे से मेल्ट हो जाएगा उसके साथ। आपको बिल्कुल मेहनत नहीं लगेगी, जस्ट आपको इसको एक बार अच्छे से इसके साथ स्प्रेड करना है ताकि ये चारों तरफ अच्छे से स्प्रेड हो जाए और जितना भी गंदगी लगी हुई है वो अच्छे से निकल के आ जाए। फ्रीजर एरिया को भी अच्छे से साफ़ जितने भी कॉर्नर्स होते हैं उनको भी आपको अच्छे से साफ़ करना है। तो इसके लिए मैं क्या कर रही हूँ, ईयरबड होता है ना वो ले रही हूँ और जहाँ भी गैप्स में हाथ नहीं जाता है या कपड़ा नहीं जाता है वहाँ हम इससे साफ़ करेंगे। बिल्कुल अच्छे से हमें इसे साफ़ करना है और उसके बाद हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे और उसके बाद साफ़ कपड़े और पानी से हम फ्रिज को साफ़ करना है। तो पहले इसे अच्छे से रगड़ देते हैं और जो साइड वाला जो इसका गेट होता है मैं आपको दिखा देती हूँ। आप फ्रिज के बाहर का भी इसी से साफ़ कर सकते हैं। साइड का ये जो रबर होता है ना ये बहुत गंदा होता है, तो आप चाहे तो इसे निकाल के भी साफ़ कर सकते हैं अगर आपका बहुत ज़्यादा गंदा है। तो मेरा गंदा नहीं है इसीलिए मैं इसे ऐसे ही साफ़ कर रही हूँ और इसे अब हम भी 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 15 मिनट हो चुके हैं। अब हम एक बर्तन में मैंने साफ़ पानी लिया है और वाइप लिया है। अब हम फ्रिज को अच्छे से इससे साफ़ कर देंगे। आप कपड़ा भी ले सकते हैं या आपके पास ऐसे वाइप्स है तो आप वो भी ले सकते हैं। दोनों से इजी होता है काम करना। वाइप बहुत जल्दी पानी अब्जॉर्ब कर लेती है तो इससे ज़्यादा इजी हो जाता है। तो ऐसे ही हम पानी की मदद से पूरे फ्रिज को अच्छे से साफ़ कर लेंगे।
फ्रिज को मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है। अभी मैंने एक सूखा कपड़ा लिया है, इससे हम पूरे फ्रिज को अच्छे से पोंछ लेंगे ताकि कहीं भी कोई नमी ना रहे। एकदम साफ़ कपड़ा लेना है आपको और सारी एक एक जगह पे डाल के इसको अच्छे से पोंछ के थोड़ी देर ऐसे ही सूखने के लिए छोड़ देंगे। और ये जो फ्रिज के ट्रेज हमने निकाली है, जो सॉल्यूशन था उसको मैंने कटोरी में ले लिया है। उससे हम सारे फ्रिज के रेक्स वगैरह है वो साफ़ कर लेंगे और इसे अच्छे से वॉश कर लेंगे। अच्छे से वॉश करने के बाद मैंने इसे पंखे के नीचे सूखने के लिए छोड़ दिया है ताकि ये अच्छे से इसका पानी सूख जाए। फिर हम इन्हें सूखे कपड़े से अच्छे से पोंछ लेंगे और फिर फ्रिज में अरेंज कर देंगे। ये भी आप देख सकते हैं एकदम साफ़ हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स ये लीजिए, आप अभी फ्रिज देख सकते हैं कितना ज़्यादा साफ़ हो गया है। लाइटिंग का सामने थोड़ा इश्यू है साइड वाला, आप देखिए बिल्कुल एकदम अच्छे से फ्रिज चकाचक हो गया है। कोई भी जम्स नहीं है, बैक्टीरिया फ्री है, एकदम साफ़ सुथरा फ्रिज है। अभी मैंने फ्रिज में रेक्स भी लगा दी है। तो ये हमारा फ्रिज आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा साफ़ हो गया। हमें बिल्कुल भी मेहनत नहीं करनी पड़ी, जस्ट एक बार हमने स्प्रे लगाया, फिर उसको अच्छे से स्प्रेड किया और साफ़ पानी से साफ़ कर दिया। बिल्कुल भी रगड़ने का टेंशन नहीं। कितना भी गंदा फ्रिज हो, इस सॉल्यूशन की मदद से वो अच्छे से साफ़ हो जाता है। इवन आप इससे अपनी टाइल्स वगैरह भी साफ़ कर सकते हैं। ये वाला पोर्शन निकलता नहीं है तो इसीलिए ये साफ़ नहीं हो सकता, बाकी पूरा फ्रिज एकदम अच्छे से साफ़ है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, इसे शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। और अगर आपको जानना है किचन के बाकी चीज़ें कैसे साफ़ करनी होती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना, तो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। बाय।